आज के इस वीडियो में आपको मेरा प्यारा सा वाइटी डॉग के बारे में बताता हूँ। ये डॉग इतना अच्छा है भाई, कोई भी आगे आए इसको एक बार भौंकता है। जैसे क्या बोलते हैं, हाँ, अगर हमारा सदस्य कोई आ गया तो एक बार भौंक करता है। उसके बाद अगर ये बंदा दूसरे 1 साल के बाद में आया तो ये भौंकता ही नहीं है। जैसे कोई चोर आ गया तभी ये भौंकता है। अच्छा है। सो इस डॉग से हमें ये बेनिफिट है। ओके, कोई अननोन पीपल आए घर में, ये अच्छे से ख्याल रखता है। चलिए आपको दूसरे डॉग के बारे में बताता। ये डॉग रूबी डॉग है। ये कैसे डॉग है मैं बताता हूँ। अगर कोई बंदा आए घर में, ये भौंकते भौंकते रहता है ताकि हमें वार्निंग दे सके कोई आ रहा है। ये इसका अच्छा है। और तीसरा डॉग है रूबी डॉग, ब्लैकी डॉग। ये डॉग ऐसा है गाइस, ये कोई भी आए लेकिन सिर्फ अननोन पीपल आए वो हमसे वार्निंग देते। तो ये हमारा 3 डॉग का अच्छा है।